योगेश टेक्निकल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए यूज़फुल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं योगेश कोल्ड टेक्नीशियन योगेश टेक्निकल में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण टूल की, जो हम सभी टेक्नीशियन भाई यूज़ करते हैं। और हम चाहे कितनी भी लेटेस्ट ब्रेजिंग टॉर्च ले आएँ, लेकिन हमें इसका यूज़ कहीं ना कहीं अवश्य करना पड़ता है। और ख़ासकर जब हम स्प्लिट एसी की पाइप को बढ़ाते हैं या उनमें ब्रेजिंग करते हैं, तो ये टूल हमें बहुत ही सहायक होता है। और दोस्तों, जो ये टूल मैं आपको अभी वीडियो में दिखाऊंगा, ये बहुत ही अच्छा टूल है। आपको इससे बार बार सिलेंडर को लेने की जो ज़रूरतें हैं वो ख़त्म हो जाएगी, और आप इसी सिलेंडर को बार बार अपने एलपीजी घरेलू सिलेंडर से रिफ़िल करके इसको यूज़ में लाया जा सकता है। ये सभी चीज़ें मैं आज का आपको इस वीडियो के माध्यम से दिखाऊंगा। नहीं तो हमें बार बार इस सिलेंडर को बाज़ार से ख़रीदना पड़ता है, और जो हमें काफ़ी महंगा पड़ता है, और ये अच्छी क्वालिटी का भी नहीं आता। इसकी फ्लेम बहुत ही कम होती है। अब मैं आपको जो सिलेंडर दिखाने जा रहा हूँ, ये एक रिफिलेबल सिलेंडर है और बहुत ही कारगर है। और जो इसकी फ्लेम है दोस्तों, वो बहुत ही तेज और शार्प है। ये बहुत जो कंप्रेसर के नज़दीक पाइप होती है डिस्चार्ज की, उसको भी ब्रेजिंग कर देता है, क्योंकि मैंने इसको खुद यूज़ करके देखा है। तो देखिए दोस्तों, ये सिलेंडर है दोस्तों, ये सर्विस सिलेंडर है। ये एक बहुत ही अच्छी मोटी उच्च क्वालिटी की धातु का बना हुआ है। जैसे दोस्तों, ये होते हैं सिलेंडर, ये यूज़ एंड थ्रो वाले होते हैं, इनको हम रिफिल नहीं कर सकते, क्योंकि जो इनका बेस होता है वो बहुत ही नाजुक होता है, यानी कि एक पतरे का बना होता है। लेकिन जो ये सिलेंडर दोस्तों, जैसे हमारा एलपीजी का सिलेंडर होता है, उसी टाइप का ये बेस है, अच्छी मोटी चादर का, जिसका गेज बहुत ज़्यादा है। और इसके ऊपर ये बंद करने वाली एक कैप भी है दोस्तों। इससे हम बंद करके हमारी जो अगर छोटी बहुत मामूली लीकेज होगी, उससे हम इसको बंद कर सकते हैं और हमें लीकेज से बच सकते हैं। इसके साथ दोस्तों क्या क्या आता है, अब मैं आपको दिखाता हूँ। पहले मैं आपको इसको असेंबल करके दिखाऊंगा, और साथ साथ में मैं आपको इसके साथ क्या क्या आता है वो सभी चीज़ें एक एक करके दिखाऊंगा। तो देखिए दोस्तों, इसके साथ ये ब्रेजिंग टॉर्च आती है, जिसको हम इस एंगल से फिट करते हैं। इसकी जो चूड़ियाँ हैं वो इंटरनल है दोस्तों, इसलिए ये चूड़ियाँ ख़राब नहीं होती और बहुत ही कारागर हैं, क्योंकि जो अंदर की तरफ चूड़ियाँ होती हैं वो बहुत ही सॉलिड होती हैं। देखिए, इसको हम इस तरह फिट कर सकते हैं। देखिए, ये बहुत ही अच्छी तरह फिट हो गया है। अब यहाँ पर लीकेज की कोई संभावना नहीं रही है। उसके बाद हम इसको आगे बढ़ाने के लिए इसको हम इस पर कस देंगे, जिससे हमारी जो फ्लेम है वो बहुत शार्प और शॉर्ट हो जाएगी, यानी कि ज़्यादा फैलाव की नहीं होगी और बहुत ही शार्प हो जाती है। बाकी इसके साथ जो इसका पंपलेट आता है, उसके ऊपर सभी इंस्ट्रक्शन लिखे हुए हैं। इसके साथ हमें वाल्व असेंबली, बर्नर असेंबली, डिफ्लेक्टर, ये सब मिलता है। ये दो मॉडल में आता है दोस्तों, 4760-700 और 4760-800। इसके दो मॉडल हैं। ये आप बाज़ार में कहीं से भी ले सकते हैं। आजकल इनका यूज़ बहुत ज़्यादा होने लगा है। अब हम इसके ऊपर रिफ्लेक्टर को लगाएंगे। तो दोस्तों, इसको आप आराम से, जो इसका बर्नर टॉर्च है, आप इसको आराम से फिट कर सकते हैं, और आपका ये एक एंगल शेप इस टाइप में हो जाएगा। दोस्तों, ये एंगल शेप ऐसा क्यों है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, और मैं आपको इसको चलाकर भी दिखाऊंगा। दोस्तों, ये एंगल शेप इसलिए ऐसा है, क्योंकि क्या होता है, कई बार हम जब ब्रेजिंग करते हैं किसी पाइप को, तो हम सिलेंडर को टेढ़ा कर लेते हैं, या ब्रेजिंग करते हुए सिलेंडर टेढ़ा हो जाता है और हमें इस बात का आभास नहीं हो पाता। इससे हमें इंजर्ड होने का खतरा बन जाता है, क्योंकि अगर एकदम से लिक्विड इसके अंदर जाएगा तो फ्लेम ब्लास्ट भी हो सकता है। इसलिए इस टॉर्च का जो शेप ऐसा दिया हुआ है, ये इसलिए वो दिया है कि हम इसको सीधा यूज़ करें। अब मैं आप इसको चलाकर दिखाता हूँ, इसकी आपको फ्लेम दिखाता हूँ। पहले मैं बिना डिस्पेक्टर के आपको ये फ्लेम दिखाऊंगा।
देखिए दोस्तों, इसकी फ्लेम बहुत ही ज़्यादा शार्प और नुकीली है और बहुत ही फास्ट है। हम इसकी फ्लेम को इसके साथ एडजस्ट करके कितनी भी बढ़ा सकते हैं, लेकिन हमें फ्लेम को उतना ही बढ़ाना चाहिए जितनी हमें ज़रूरत होती है। अब मैं आपको इसको चलाकर दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, ध्यान से देखिए, आप इसके साउंड को सुन भी सकते हैं। देखिए, इसकी फ्लेम बहुत ज़्यादा शार्प और बहुत फास्ट है दोस्तों। इससे आप कंप्रेसर के नज़दीक जो पाइप होती है उसको भी हम ब्रेज कर सकते हैं। ये एक बहुत ही कारगर हमारा एक किट है जो हमारे टूल में शामिल होने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा। देखिए, मैं आपको दोबारा इसकी फ्लेम को दिखाता हूँ। हाँ तो दोस्तों, मैं अब आपको इसको चलाकर दिखाता हूँ और आप जो इसका बर्नर है इसका मूवमेंट कहीं भी कर सकते हैं। इसको आप कहीं भी एंगल देके घुमा सकते हैं, जो कि एक सुविधाजनक कार्य है। इससे आपको किसी भी एंगल में किसी भी कोण पर आराम से ब्रेजिंग कर सकते हैं, जिसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। देखिए दोस्तों, मैंने फ्लेम को फिर से शुरू किया है। बहुत ही फास्ट और बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेम है। इसको आप घुमाकर इस एंगल को कहीं भी मूवमेंट कर सकते हैं। ये देखिए, इससे आपके सिलेंडर टेढ़ा होने के चांस बहुत कम हो जाएंगे और आप एक सुरक्षित ब्रेजिंग कर सकते हैं। और दोस्तों, सबसे जो बड़ा फ़ायदा है इसका, वो फ़ायदा यही है कि हम इसको हमारे घरेलू सिलेंडर से, हमारे घर वाले सिलेंडर से इसको रिफ़िल कर सकते हैं, क्योंकि बार बार इसके लिए हमें कहीं दूर नहीं जाना। हम हमारे घरेलू सिलेंडर से भी इसको रिफ़िल कर सकते हैं। और वो कैसे करते हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। जब आप ये किट लेके आएंगे तो आपको एक वाल इसके साथ मिलेगा जिसकी चूड़ियाँ अंदर ही हैं, और हम इस वाल को इसके ऊपर फिट कर लेंगे। देखिए दोस्तों, इस वाल को मैंने इसके ऊपर फिट कर दिया है। आप इसको प्लास या स्लाइड रेंच से आप इसको टाइट कर सकते हैं। और आपको फिर कुछ नहीं करना है। आपको इसको जो घरेलू सिलेंडर होता है उसके ऊपर ले जाकर इसको ऐसे इस टाइप से इसको आपको डालना है। ये देखिए, जैसे मैंने किया तो गैस निकल रही है। ये देखिए दोस्तों, ये लिक्विड आपको नज़र आ रहा है। आपको सिलेंडर के ऊपर ऐसे रखना है, इससे इस सिलेंडर में उतनी ही गैस जाएगी जितना ये सिलेंडर है। आपको वो सिलेंडर टेढ़ा नहीं करना, आपको ये सिलेंडर उसी के ऊपर ऐसे मूधा करना है, और आप इससे यहाँ से ये आपकी गैस फिल हो जाएगी। आप साउंड सुन सकते हैं दोस्तों। जब मैंने ये टूल देखा तो मेरे को भी ये टूल बहुत अच्छा लगा और मैंने इसे अपने टूल किट में शामिल कर लिया। आपको इस टूल किट को शामिल करने में कोई परेशानी नहीं आएगी। ये बहुत ही सुविधाजनक टूल है दोस्तों। मेरी कोशिश यही है कि मैं आपको नए टूल्स वे अच्छे जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी जानकारी देता रहूं जो आपके काम आए। आशा करता हूं दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपको ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी मिलूँगा। देखिए दोस्तों, मैंने इसको डेड नट लगा दिया है। अब ये एक सेफ इक्विपमेंट है। और आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मेरे से जो पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।